व्यूअर्स, आज की व्लॉग में जो है ना मैं आप लोगों का दिखाऊंगा थ्रेशिंग। गंदुम का जो है ना यहाँ पे थ्रेशिंग हो रहा है। ट्रैक्टर आया हुआ है हमारे गांव में, थ्रेशिंग करने के लिए आया है। ट्रैक्टर आया हुआ है, अभी थोड़ी देर बाद दिखाऊंगा किस तरह थ्रेशिंग होता है गंदुम का। बने रहो वीडियो में। कोचिंग हो रहा है यहाँ पे। देख सकते हैं भाई, यहाँ पे जो ना थ्रेशिंग हो रहा है। थ्रेशर आया हुआ है यहाँ पे, अब्दुल बली भाई का है थ्रेशर है ये। यहाँ देख सकते हैं अंदर पंखा है, ये पंखा घूमता है। हाँ, यहाँ से जो है ना गंदुम आ रहा होता है, ये चल रहे होते हैं सारे पंखे वगैरह। और यहाँ पे जो है ना इसके अंदर डालना होता है चीज़ें। सही हो गई है। थ्रेशिंग हो रहा है, दिखा रहा हूँ मैं पूरा। शकील उस्ताद आया है ना। ये जो है ना गंदुम में देख सकते हैं, इसका भी इस मशीन के अंदर डालेंगे और गंदुम बाहर आ जाएगा और चारा अलग हो जाएगा। जानवरों के लिए चारा होता है, गंदुम का भूसा है, भूसा बोलते हैं। थ्रेशिंग स्टार्ट नहीं हुआ है अभी तक, अभी स्टार्ट होगा। ये सामान है इसके अंदर। ये इसके अंदर जाएंगे, ये गंदुम, गंदुम का कटाई हुआ हुआ है। ये ट्रैक्टर है। सारा पूरा कंप्लीट काम करने के बाद जो है फिर यहाँ पे थ्रेशिंग स्टार्ट हो गया है। देख सकते हैं जी। जी व्यूअर्स, आप लोगों को मैंने दिखा दिया है सारा सिस्टम थ्रेशिंग। मैं भी थ्रेशिंग कर रहा था यहाँ पे। सही है, और मज़ा आया। आज की थ्रेशिंग आप लोगों को कैसा लग गया? अगर अच्छा लग गया लाइक करो, कमेंट्स करो, शेयर करो।
देख सकते हैं इतनी खूबसूरत वैली में आया हूँ अपना गांव चित्राल। आप लोगों को दिखा दिया है थ्रेशिंग। फ्रेंड कैमरा आएंगे फ्रेंड कैमरा हुआ फ्रेंड जहाँ भाई क्या वही वाह काम खत्म हो गया भाई, बस आसाम भाई। बोलो। लोग को भी अभी काम करो ताकि आगे जाके हम दूसरा कोई व्लॉग बना सके। अभी इधर तो काम खत्म हो गया, अभी जाएंगे। और वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारे साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आप लोगों के साथ मज़ीद बात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।